आराम से आराम से। आराम से लेना, कोई वो नहीं। ज़्यादा इंक्लाइन यहाँ से कोई आता ही नहीं है, तो हम बड़ी ज़्यादा सेफ्टी के साथ लगा के जा रहे हैं इसको। ये बिल्कुल भी रोड है नहीं है। स्लोली स्लोली ये देख लो, बिल्कुल रोड है नहीं है। ये कैसा टेरेन है।
स्माइल से करो एक। अब पकड़ो यार इधर पे फट रही है मेरा कटो यार कोई बात नहीं। ये भैया गाड़ी फट रही है क्या कर रही है? ए जड़ी काली मेरी ये मेरा ये मेरा मिर्च है। नहीं आ रहा है और ज्यादा मिर्च और तेरा नीरज से तेरा नीरज तू आखिर। और ये कुछ बाजार आ गया है हमारा। पटनीटॉप से वापस जम्मू जा रहे हैं। 7 to 7 टाइमिंग्स है यहाँ पे। और यहाँ कितना साइड पे रुकना थोड़ा स्मॉल वो लेना है पतीसा लेना बस। प्रीमियम स्वीट्स ये वाली ओरिजिनल वाली है देख लो, वैसे पता ही होगा सबको। तो हम यहाँ पे पतीसा लेंगे, बहुत ज़्यादा रश होता है यहाँ पे। And we are going back.